होगा क्रिकेट का महायुद्ध। आज का मैच काफी रोमांचक होने वाला है। ये है मस्तीपुर का टीम, मस्ती करते करते सारा मैच जीत जाता है। देखिए कितना मस्ती कर रहा है। और ये है जबरदस्तीपुर का टीम, ये सब जबरदस्त खेलता है लेकिन आज तक एक भी मैच नहीं जीत पाया है। तो चलिए जल्दी से टॉस करते हैं और मैच को स्टार्ट करते हैं। तो दोनों टीम के कप्तान आगे आइए, अब थोड़ा पीछे जाइए। चलिए बताइए क्या लीजिएगा, क्या देने का मन है? अबे हम टॉस उड़ा रहे हैं, हेड या टेल, ये दोनों में से क्या लेगा? अच्छा ठीक है, पहले उड़ा उसके बाद बोलेंगे। चलो ठीक है, चलो जल्दी बोलो क्या लेगा, जल्दी बोलो जल्दी बोलो। हेड।